हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, अगर आपके फ़ोन में जो है कॉल आने पर रिंगटोन का साउंड नहीं आ रहा है, या नोटिफिकेशन आने पर, मैसेज आने पर रिंगटोन का साउंड नहीं आ रहा है, या वीडियोज़ वगैरह प्ले कर रहे उसमें साउंड नहीं आ रहा है, म्यूज़िक वगैरह प्ले कर उसमें भी साउंड नहीं आ रहा है, गेम्स में भी साउंड आपको सुनने को नहीं मिल रहा है, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस साइलेंट मोड का। अगर आपके फ़ोन में ये ऑन रहेगा तब भी आपके फ़ोन में कुछ भी साउंड नहीं आएगा, रिंगटोन, मीडिया, नोटिफिकेशन, अलार्म नहीं आएगा। या अगर आपके फ़ोन में जो यहाँ पर से साउंड एकदम कम किया हुआ है फिर भी नहीं आएगा साउंड, तो आपको जो यहाँ पर से साउंड को फुल करके रखना है। फुल करके रखने से आपका मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन सबको जब फुल कर देंगे तो आपके फ़ोन में साउंड आने लग जाएगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो डू नॉट डिस्टर्ब मोड का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके फ़ोन में ये ऑन रहेगा तब भी आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, तो आपको इसको ऑफ़ करके रखना है। उसके बाद रिंगटोन को यहाँ पर से सेट कर लीजिए, क्योंकि रिंगटोन अगर सेट नहीं होगा तब भी साउंड प्रॉब्लम आएगा। तो रिंगटोन को यहाँ पर से किसी भी एक रिंगटोन को चूज़ कर लीजिए, नोटिफिकेशन साउंड को भी चूज़ कर लीजिए। उसके बाद मोर साउंड एंड हैप्टिक्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और अगर आपके फ़ोन में लॉक स्क्रीन साउंड या स्क्रीनशॉट साउंड नहीं आ रहे, डिलेशन साउंड, टच साउंड, डायल पे टोन, तो ये सब भी आप लोग यहाँ पर से ऑन कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।